आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री। स्टडी ग्लोस पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। मज़ा आने वाला है। देखो, पाकिस्तान जो है उसने, अभी मैंने इस्लामिक नेटो पे लेक्चर लिया था, लेकिन मैं बता दूं कि इंडोनेशिया, धोखा दिया तूने। चलो, धोखे की बात बाद में आएगी, लेकिन पहले पॉर्न एडिक्शन को खत्म करना है। तो आप लोग बहुत टाइम से कह रहे थे सर सेल कब निकालोगे। 1500 रुपये का कोर्स 350 का मिल रहा है, कल तक सेल लाइव है। डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक है। तो पाकिस्तान का GF-17 ऐसे बता रहे जैसे हीरा निकल आया है कि ले लो GF-17, तुम भी ले लो, तुम भी ले लो भाई, 4-5 रुपए किलो ऐसे बेच रहा है पाकिस्तान। सेल लगा दिया भाई। तो अब इंडोनेशिया भाई, इनके प्रधानमंत्री को, ठीक है, सबियंतो को हमने रिपब्लिक डे में चीफ गेस्ट बुलाया। हमको लगा कि बहुत अच्छा है, ऐसे ही आदमी को चीफ गेस्ट बुलाते हैं जिससे हमको लगता है कि आप बिजनेस बढ़िया देगा। वैसे कल्चरल रिलेशंस की वजह से भी बुलाते हैं, अच्छे रिलेशंस। भारत और इंडोनेशिया के बहुत अच्छे रिलेशन। इंडोनेशिया का एक समय भारत का ही पार्ट था। साउथ ईस्ट एशिया को चोलाज ने अपने कब्जे में लिया था। इसीलिए अगर आप देखें, भले ही वो एक इस्लामिक नेशन है, सबसे ज़्यादा आपको इस्लामी मतलब मुस्लिमों की पॉपुलेशन, मतलब सबसे ज़्यादा मुस्लिम्स आपको वहीं पे ही मिलेंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि वहाँ पे घर घर में महाभारत और रामायण का पाठ पढ़ाया जाता है। इंडोनेशिया पे मैंने बहुत सारे लेक्चर्स लिए हैं। ढेरों मंदिर वहाँ पे आपको मिलेंगे। उन्होंने अपने कल्चर को नहीं छोड़ा, भले ही दूसरे धर्म को अपना लिया हो। लेकिन अब वो पाकिस्तान की तरफ दोस्तों बढ़ रहा है, क्योंकि प्रॉब्लम ये है कि भारत की ब्रह्मोस डील का क्या होगा। JF-17, इंडोनेशिया के जो डिफेंस मिनिस्टर हैं शमशुद्दीन, ठीक है, साफरी शमशुद्दीन, और पाकिस्तान के जो एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू, ये वही है कि जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी पता नहीं क्या बोल रहा था नशे में ऑपरेशन सिंदूर के दौरान, मतलब ये वो नहीं है, इनका ही एक जो एयर चीफ था वो बोल रहा था। तो अब 40 GF-17 मल्टी रोल फाइटर जेट्स इनको ऑफर किए। ऑफर क्यों किए? अजीब और गरीब चीज़ है ना कि चाइना ने इस एयरक्राफ्ट को बनाया है और इंडोनेशिया, फिलीपींस, जापान, सबसे ज़्यादा खतरा चाइना से ही है। येट ये देश चाइना का ही एयरक्राफ्ट खरीद रहे हैं। अजीब नहीं है? ये क्या ये पागलपंथी है भाई। पागलपंथी भी ज़रूरी है, मैं समझता हूं, लेकिन चाइना से खतरा है। जिस इंसान से खतरा है उसी के हथियार तुम खरीद रहे हो। वाह, बहुत बढ़िया, क्लैपिंग। तो भारत इंडोनेशिया को स्ट्रैटेजिक पार्टनर मानता है ताकि चाइना को उसकी जो मिलिट्री असर्टिवनेस है साउथ चाइना सी में, उसको कम किया जाए। इंडोनेशिया के भी कुछ आइलैंड्स को चाइना क्लेम करता है और चाइना का ही GF-17 खरीद रहा है। कभी कभी लगता है ना कि दिमाग घुटनों में ही है। अब इंडोनेशिया जो है वो पाकिस्तान के ड्रोन्स, अब पाकिस्तान के ड्रोन कहां से आ गए? टर्की के यार। पाकिस्तान का कुछ नहीं है, ठीक है। जब वो कहता है हमारे ड्रोन्स है तो पूरी दुनिया के सामने गिड़गिड़ाता है कि भाई प्लीज, तुम, हमको पता है तुम्हारा है, लेकिन प्लीज दुनिया से कह दो थोड़ा सा हमारा भी स्टेक है। तो कोई बात नहीं, तो इनके ड्रोन्स को भी खरीदेगा। बांग्लादेश की क्या ही बात करें, तो बांग्लादेश एयरफोर्स जो है वो GF-17 खरीद रहे हैं। बांग्लादेश, सोचिए, ये सब के सब पागल हो रहे हैं और सब के सब एक साथ पे ले जाएंगे, आप ये भी मान के चलिए। तो ब्रह्मोस, अब हमने ब्रह्मोस, हमारी जो सुपरसोनिक मिसाइल है, अब इस ब्रह्मोस ने ये भारत की कैपेबिलिटी को दिखाया है, फायर एंड फॉरगेट मिसाइल और बहुत सारी ब्रह्मोस। और हमने फिलीपींस के साथ, फिलीपींस पहला देश था जिसने हमारे ब्रह्मोस को खरीदा था और इंडोनेशिया दूसरा था। और पूरी दुनिया में ब्रह्मोस की मांग बढ़ी है, स्पेशली ऑपरेशन सिंदूर के बाद। लेकिन दोस्तों, शहबाज शरीफ ने पूरी दुनिया को कन्विंस कर लिया है कि देखो हमारे प्लेन भी बढ़िया हैं, तुम हमारा प्लेन ले लो। अच्छा, उसका एक रीजन और भी है। GF-17 बहुत ही सस्ते दामों पे मिल रहा है ना, सेल में है। मैंने क्या बताया, बहुत, जैसे मेड इन चाइना वाला, आप इसको ऐसे समझ सकते हो जैसे अगर आप मेड इन इंडिया की कोई लड़ी दिवाली में 200-250 की आती है, मेड इन चाइना वाली 50 रुपए की आ जाएगी। तो यही 50 वाला आप कंसेप्ट समझ लो कि 50% कम में मिल रहा है यहाँ पे GF-17। तो दो देश ले भी रहे हैं, बहुत बड़ी डील नहीं है। लेकिन पाकिस्तान, जैसा कि मैंने बताया पिछले लेक्चर में, सूडान से डील साइन की है, लीबिया से डील साइन की है, इंडोनेशिया से डील साइन कर ली है भैया। सऊदी को भी ये शायद प्लान हो रहा है कि सऊदी को भी GF-17 देंगे। अब GF-17 जो है वो पाकिस्तान और चाइना मिलकर बनाते हैं। पाकिस्तान 58% फ्रेम्स बनाता है और चाइना जो है एवियोनिक्स देता है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम ये है, इट्स नॉट अबाउट कि भाई देखो एवरीवन इज फ्री, एवरी कंट्री इज फ्री, वॉट एवर इट टेक्स, ठीक है, टू डिफेंड द बॉर्डर्स, वी विल डू दैट, कोई बात नहीं। इट्स ऑल अबाउट इंटरेस्ट, ये हम कई बार बात कर चुके हैं। बट भारत ने डील साइन की थी इंडोनेशिया की ब्रह्मोस वाली, और वो डील अभी बैक बर्नर पे चली गई है। तो ये ऐसा नहीं कि इंटरटेन कर रहा है GF-17 फाइटर जेट्स को लेकर,
लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि ब्रह्मोस डील पीछे है, पहले F-17 है। तो एक तरीके से ये बायलैटरल ट्रस्ट की बात है भाई, क्योंकि इंडोनेशिया और भारत एक, ठीक है आप कितना भी इंटरेस्ट कर लो, अल्टीमेटली इट्स ऑल अबाउट ह्यूमन इमोशंस, तो कुछ भी कहिए, लेकिन इट्स अबाउट ट्रस्ट। अगर अमेरिका के साथ ये कोई करता ना, अमेरिका सैंक्शंस लगा देता उस देश पे, अमेरिका तबाही मचा डालता कि तुम्हारी औकात कैसे हो गई बे। अमेरिका पूरी दुनिया को ये बोलता है कि हमारा खरीदो और दूसरे का खरीदने नहीं देता, दूसरे पे पूरी दुनिया पे सैंक्शंस लगा के फिरता है कि ताकि उसका सामान बिके। तो जब पार्टनरशिप इट इज बेस्ड ऑन रिलायबिलिटी और शेयर्ड स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट, उस समय ऐसी डील करना यह सही नहीं है, ये एक तरीके का धोखा ही आप बोलेंगे। अब भारत, इंडिया, इंडोनेशिया डिफेंस मिनिस्टर, थर्ड जिसमें इंडिया के डिफेंस मिनिस्टर और इंडोनेशिया के डिफेंस मिनिस्टर मिलते हैं, तो राजनाथ सिंह और जो इनके काउंटर पार्ट है शमशुद्दीन, दोनों ने ही ब्रह्मोस डील को लेकर अभी जो हुई थी इनकी मीटिंग, मूवमेंट हुआ है भाई, आगे बढ़ी है कि हाँ चलो कोई बात नहीं। और जैसा कि मैंने बताया कि सेकंड साउथ ईस्ट एशियन कंट्री है जिसने ये डील ली है, और अब रशिया खाली हामी भर दे। ब्रह्मोस क्या है, ब्रह्मपुत्रा एंड मॉस्कवा दोनों नदियां हैं। भारत का मिसाइल डेवलपमेंट प्रोग्राम पहले रशिया ने बनाया था, मतलब उसने हेल्प की, और अब भारत खुद बना रहा है। लेकिन स्टिल अभी भी जो ब्रह्मोस बनती है ना, उसमें 49.5% स्टेक जो है वो रशिया का है। ब्रह्मोस एक जॉइंट वेंचर है इंडिया और रशिया का। तो अब डीआरडीओ ओन करती है और जो रशिया की एनपीओ है वो ओन करती है। तो भारत का स्टेक है 50.5%, भारत का ज्यादा है, बट जब स्टेक्स होते हैं तो आपको दूसरी पार्टी की भी हामी की जरूरत पड़ती है। तो ये चीज है। अब इनके जो वही प्रधानमंत्री प्रभु, वो सभियंतों को हमने रिपब्लिक डे पे बुलाया था, और सबको पता है कि मैरीटाइम बॉर्डर्स, क्योंकि इंडोनेशिया तो पूरा आइलैंड से घिरा हुआ है, मतलब समुद्र से घिरा हुआ है, ठीक है। तो एक तरीके का उसको अपने मैरीटाइम बॉर्डर्स को प्रोटेक्ट करना है, लेकिन किससे प्रोटेक्ट करना है, किससे प्रोटेक्ट करना है, चाइना से प्रोटेक्ट करना है। तो ये जो हुआ है ना, दैट इज नॉट गुड कि भारत की ब्रह्मोस डील तो पीछे चली गई, पहले आप F-17 को एंटरटेन कर रहे हो। आपको क्या लगता है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। बाकी बहुत ही शानदार पॉर्न एडिक्शन अगर आपको है तो इसको खत्म कर देंगे हम, जड़ से मिटा देंगे। तो आप आइए इस कोर्स को अवेल करिए, भी 350 का मिल रहा है। कुछ नहीं, पढ़ते नहीं। दिस इज सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग ऑफ।